हाय शेडी भाई, मेरा लाडू बोल रहा है उसे स्कूल के होमवर्क के लिए पीसी चाहिए। Yes, Shiri bhai. You know how you need the best performance for the assignments. हाँ ऑफ कोर्स बेटा, रेडिपर के बिना तो काम ही नहीं चलता और 64 GB रैम तो मिनिमल है। मेरा ग्रैंडसन बोल रहा है ना, एक अच्छा सा पीसी बनवा दो। हाँ सर, मैं बस बिल बना ही रहा हूँ। ओह नो, इसके लिए तो होम लोन लेना पड़ेगा, लेकिन ठीक है। एक सेकंड, सबसे हाई एंड गेमर्स को भी ऐसा सेटअप नहीं चाहिए। इनफैक्ट थ्रेडरिपर गेमिंग के लिए होता भी नहीं है। चलिए मान लीजिए आपके बच्चे को असाइनमेंट्स करना है और साइड में गेमिंग करना है, फिर भी Actually, it's the opposite. सर एज अ स्टार्टिंग पॉइंट यू कैन गो फॉर एन i3 RTX 3050 एंड 16 GB रैम। ना कोई गेम लैग होगा और ना कोई असाइनमेंट पेंडिंग रहेगा। सेकेंडली, स्टॉप लुकिंग एट योर पीसी लाइक इट्स जस्ट अ गेमिंग rig. It's actually much more than that. You can do content creation, architecture, AI and machine learning. That's just the tip of the iceberg. And अगर तुम्हें actually अच्छा हार्डवेयर चाहिए, you can earn it instead of forcing your grandpa. अरे, how do you know so much? MVP को सब पता है।